वेलकम टू माय चैनल। मेरे चैनल शिखास किचन में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज फिर मैं आपके लिए बिल्कुल नया वीडियो लेकर आई हूँ। तो चलिए देखते हैं उस वीडियो को। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए हम किस तरह से इस ड्रिंक को तैयार करें। रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का ही बहुत बढ़िया आपको आज उपाय बता रही हूँ। यहाँ पर मैंने तुलसी लिया है, नींबू लिया है, काली मिर्च लिया है और एक बड़े ग्लास के करीब पानी लिया है। तुलसी जिसमें कि विटामिन होते हैं, विटामिन ए, बी, सी होता है, साथ ही साथ ओमेगा 3 होता है और बहुत ही बढ़िया आयुर्वेदिक औषधि है तुलसी। कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है तुलसी का। साथ ही साथ मैंने 5 काली मिर्च ली है और काली मिर्च को आपको खलबत्ते से बहुत अच्छी तरह से कूटकर इसका पाउडर बनाना है। काली मिर्च में बहुत ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी होता है और हमारे डाइजेशन के लिए सबसे बेस्ट होती है काली मिर्च। साथ ही साथ वजन को कंट्रोल करती है और कब्ज से भी राहत देती है। तो काली मिर्च का पाउडर मैंने तैयार कर लिया है और जो बड़ा ग्लास भर के मैंने पानी लिया, एक बड़ा कप आप देख रहे हैं, क्योंकि अभी हमें इस पानी को बहुत अच्छा उबालना है ताकि इसकी क्वांटिटी कम हो जाए। तो बस गैस के ऊपर मैंने पानी का बर्तन रख दिया है और जैसे ही पानी गर्म हुआ मैंने इसमें डाली है 10 से 15 तुलसी की पत्तियां। जैसे कि मैंने बताया, आयुर्वेदिक औषधि है, पेट की जलन को खत्म करती है और खांसी को तो दोस्तों जड़ से खत्म करती है तुलसी की पत्तियां। और साथ ही साथ दोस्तों, तुलसी अगर हम रोज तुलसी का रस लेते हैं तो जल्दी हम बीमार नहीं पड़ते हैं, क्योंकि तुलसी में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है और खांसी में और सर्दी और खासकर ये जो वायरल चल रहा है, फीवर चल रहा है, उसमें बहुत ही ज़्यादा राहत देती है तुलसी की पत्तियां, तुलसी का रस। आप प्रतिदिन यदि तुलसी का पानी पिएंगे दोस्तों तो आप कभी भी बीमार नहीं पड़ेंगे। तो बढ़िया अच्छी तरह से तुलसी की पत्तियां उबल चुकी हैं। ये देखिए, आप पानी का रंग देख सकते हैं, हल्का सा हरा रंग भी पानी का आ गया है। मतलब तुलसी का पूरा अर्क इस ड्रिंक में आ चुका है। दोस्तों, हमारी इम्यूनिटी सिस्टम अच्छी होगी, प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होगी तो हम बीमार नहीं पड़ेंगे। किसी वायरस का इन्फेक्शन होने पर भी उसका असर हमारे शरीर पर नहीं होने पाएगा। तो बस इस ड्रिंक को मैंने खूब अच्छी तरह से छान लिया है। तो आज इस बढ़ते हुए वायरस के संक्रमण में दोस्तों हमें थोड़ा बच के ही रहना है और अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने की पूरी कोशिश करना है। आधा नींबू का रस डाला है। इस समय आपको भरपूर मात्रा में विटामिन सी युक्त चीज़ों का सेवन करना है। चाहे तो ऑरेंज जूस लें, नींबू लें, जिस चीज़ों में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है उसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। तो मैंने भी आधा नींबू का रस डाल दिया है। नींबू के छोटे छोटे से जो रेशे पानी में आ रहे हैं उसे रहने दीजिए, कोई बात नहीं, उसके फाइबर्स बहुत ही फायदा करते हैं। काली मिर्च जिसे कि मैंने खूब अच्छी तरह से कूट लिया है दोस्तों, उसे भी मैंने इसमें डाल दिया। काली मिर्च खाने से, जैसे कि मैंने बताया, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, वजन को कंट्रोल करती है दोस्तों और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में काली मिर्च तो वरदान है। इसलिए काली मिर्च डालना बिल्कुल ना भूलें और शरीर का स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है ताकि हम किसी भी तरह के संक्रमण से बच सकें। यदि बड़े लोग को ये ड्रिंक दे रहे हैं दोस्तों तो थोड़ी सी काली मिर्च हम ज़्यादा भी कर सकते हैं और अपने आप को, हमें इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने के लिए इस ड्रिंक को रोज़ लेना है। आप दिन में एक बार तो आप इसे ज़रूर लें। आप देखेंगे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होगी तो हमें किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन नहीं होने पाएगा और बहुत सी बीमारियों से हम बच जाएंगे। एक दो मैंने फ्रेश तुलसी की पत्तियां भी डाल दी हैं। वैसे तुलसी की पत्तियों को कभी भी हमें चबाकर नहीं खाना है, इसे हमें ऐसे ही निगल लेना है। तो इस पानी में तो पूरा तुलसी का अर्क आ चुका है। मैंने तुलसी की भरपूर मात्रा में पत्तियों का इस्तेमाल किया है। खूब अच्छी तरह से इसे मिला लें। आपको इसे गरम गरम ही लेना है, इस पेय को गरम ही लें। जैसे कि हम चाय पीते हैं, सिप करते हुए ही आपको इसे लेना है। एक एक घूंट ही आप इसे लें और आप देखेंगे दोस्तों, आप इसे अगर रोज में आदत में डाल लेंगे, रोज ही लें आप इसे, तो आप देखेंगे कि आप बीमार नहीं पड़ेंगे। आपकी खुद की रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ही अच्छी हो जाएगी। आप चाहें तो चुटकी भर इसमें काला नमक डालें। काला नमक हमारे डाइजेशन को मजबूत करता है, हमारे मेटाबॉलिज्म को फास्ट करता है। यदि हमारा डाइजेशन अच्छा होगा, हमारा पेट अच्छा होगा, खाना हजम होगा तो बहुत सी बीमारियां अपने आप ही दूर हो जाएंगी। तो आप इस ड्रिंक को जरूर बनाएं दोस्तों।
रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए बहुत ही बेस्ट है। कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आप ये ना सोचें कि अरे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जो भी चीज़ें हमने इस्तेमाल की हैं सभी आपको बहुत ही फ़ायदे देंगी, लाभकारी चीज़ें हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको करना है लाइक, साथ ही साथ मेरे चैनल शिखास किचन को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ कमेंट करके जरूर बताएं कि मेरा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा।